मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हो दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर। आज ये एप्पल का हमारे पास एक लैपटॉप आया है जिसका मॉडल है A1466 इसमें प्रॉब्लम क्या है आप देखोगे। हम नया चार्जर लगा रहे हैं फिर भी हमारे चार्जर में भी लाइट नहीं आ रही है, तो हमारे मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है। आइए हम दिखाते हैं इसको कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। खुल जाते हैं तो उसके बाद ये नॉर्मली हमारी मशीन अब देखोगे इसका मदरबोर्ड है, SSD है। रिपेयर करने के लिए यदि हम खोलते हैं तो हमें बैटरी को हटा लेना चाहिए, उसके बाद फिर हम चेक करते हैं। आप ये देखोगे हम DC पे इसके चेक कर रहे हैं तो DC में 16 वोल्ट आ रहे हैं इसके। आप ये देखोगे मीटर पे तो 16.8 वोल्ट 80 वोल्ट ये आ रहे हैं इस पे, तो इसका मतलब हमारे DC तो ठीक है, मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है। तो मदरबोर्ड में क्या प्रॉब्लम है, इसमें ये आपकी कंपोनेंट लेवल की प्रॉब्लम होती है, वही टाइम टू टाइम चेक होता है। सूरज कंप्यूटर्स पे यदि आपका कितना